वाह, सो नाइस टॉय। कितना प्यारा टॉय है दोस्तों ये तो। वाह, क्या बात है, हीरो सुपरमैन। ये और दिखाओ टॉय। वाह दोस्तों, कितना प्यारा ट्रैक्टर है, देखिए ना आप। वाह, सो नाइस। हॉट फार्मर कार, ये मोर न्यू आइटम। वाह, सो नाइस। कितना प्यारा ट्रैक्टर है दोस्तों ये। आप देखिए इसका कलर। वाह, वुडन के साथ में। वाह, वेरी नाइस, सो नाइस ट्रैक्टर। ये और दिखाओ हमें टॉय। ये क्या है? ओहो, ये तो हमारी बग्गी है। लकड़ी का घोड़ा। ये लकड़ी की काटी पे घोड़ा। सो नाइस। ओहो, ये क्या है? ये तो हमारा ट्रैक्टर है, जेसीबी वाला ट्रैक्टर। वाह, ये तो हमारा जेसीबी वाला ट्रैक्टर है। सो नाइस दोस्तों, इसके टायर कितने शानदार है, देखिए ना कितने सुंदर टायर है इसके। कलर भी कितना प्यारा है इसका। और दिखाओ। ओहो, सुपर पावर ट्रक। वाह, जंबो ट्रक, सुपर पावर ट्रक, वेरी नाइस, लॉन्ग व्हीकल। कितना सुंदर और कितना प्यारा ट्रक है दोस्तों, देखिए आप। बहुत ही शानदार ट्रक है हमारा ये। वाह, इसकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे। मैं अलग से वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा। इसकी हम सबकी अलग अलग अनबॉक्सिंग करेंगे, ठीक है। हम डिटेल में बताएंगे आपको। और दिखाओ। हेलो सुपर दोस्त, सुपर फास्ट। हेलो, हाय, कैसे हो? देखिए दोस्तों, कितना प्यारा ट्रक है येलो कलर का हमारा। ये देखिए दोस्तों, बुलेट ट्रेन। ये हमारी हाई स्पीड बुलेट ट्रेन एक्सप्रेस, ये ग्रीन ब्लू कलर की। देखिए दोस्तों, इन सभी की वीडियो में आपको अलग से लेकर आऊँगा। एकदम स्पेशल अनबॉक्सिंग करेंगे सभी टॉयज की, ओके। कितनी प्यारी ट्रेन है दोस्तों। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, प्लीज लाइक कर दीजिए। ये देखिए दोस्तों, ऑरेंज कलर का ट्रैक्टर। वाह, ये तो बहुत ही शानदार ट्रैक्टर लग रहा है। वाह, कितना प्यारा ट्रैक्टर है, वेरी नाइस। वाह, ऑरेंज कलर का ट्रैक्टर, कितना शानदार ट्रैक्टर है दोस्तों। वाह, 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 कितना प्यारा डंपर है ये। वाह, वेरी नाइस। ये तो हमारा मिक्सर मशीन है। वाह, इससे हम सीमेंट मिक्स करते हैं। ये तो वो वाली मशीन है। कलर भी कितना प्यारा है दोस्तों, इसका देखिए। और नेक्स्ट टॉय प्लीज। ये देखिए दोस्तों, कितने सारे टॉयज हैं मेरे पास। ये देखिए, वन मोर ट्रैक्टर। वाह, कितना प्यारा कलर है इसका, रानी ग्रीन कलर। वाह, सो नाइस, बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर है दोस्तों ये तो। मज़ा आएगा इसको चलाने में हमें। वाह, कितना सुंदर ट्रैक्टर है दोस्तों। इसके पहिए देखिए कितने बड़े बड़े हैं। वाह, सो नाइस। प्लीज नेक्स्ट टॉय। वाह, ओहो, वाह, रेड सुपर बाइक। वाह दोस्तों, देखिए थे कितनी प्यारी और कितनी सुपर बाइक है हमारी। तो चलाने में तो बहुत मज़ा आएगा। ये टायर देखिए दोस्तों, कितने सुंदर है, वाइट कलर के। सो नाइस। इसको तो चला के लॉन्ग ड्राइव पे जाऊँगा मैं तो। वाह, वेरी नाइस बाइक। दोस्तों, आपको भी चलानी है बाइक से? ठीक है, ले लेना आप मुझसे, साथ में मिलकर चलाएंगे। प्लीज नेक्स्ट टॉय। वाह, ये क्या है? ये तो ऑयल टैंकर है पेट्रोल पंप का। वाह, लुमिनोस वाइट टैंकर। वाह, इसका कलर भी कितना प्यारा है दोस्तों। ये पेट्रोल पंप का टैंकर है। वाह, स्टॉप।
yellow, blue color. Wow, so nice. Tractor. Yay. Next toy, please. ओहो, ये क्या है? बीस टॉय। ओहो, अच्छा ये तो हमारे खिलौने वाला टॉय है। कितना सुंदर। दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग में अलग से लेके आऊँगा, उसमें मैं इसको पूरा खोल के दिखाऊंगा आपको, ठीक है? ये प्लीज नेक्स्ट टॉय प्लीज। ओहो, ये तो हमारी ट्रेन है। वाव, रेड कलर की ट्रेन, फायर ट्रेन। ये दोस्तों आग बुझाने वाली हमारी फायर ट्रेन है। आग बुझाने वाली हमारी फायर ट्रेन है। देखो दोस्तों कितनी प्यारी कार है। वाह, कितनी सुंदर कार है ये तो। सो नाइस। स्काई ब्लू एंड येलो कलर की कार। वाह, कितनी सुंदर कार है तो। मिनी कार। ये दोस्तों हम सभी बैठ के इसमें घूमने चलेंगे। ये लॉन्ग ड्राइव पे जाएंगे इसमें बैठ के हम। कितनी सुंदर कार है दोस्तों। प्लीज नेक्स्ट टॉय। वाह, ये देखिए। वाह, ब्लॉक्स। ये तो दोस्तों हमारे ब्लॉक है। इससे हम कुछ भी बना सकते हैं। इससे हम ब्रिज बनाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा हम। वाह, वाह दोस्तों ये देखिए, इंडियन आर्मी के हमारे जाबाज हीरो। जय हिंद। वाह, हाउ द जोश, हाउ द जोश। हाय सर। वाह, सो नाइस। देखिए दोस्तों हमारे इंडियन आर्मी के सोल्जर, ये कितने प्यारे लग रहे हैं। देखिए दोस्तों, वाह, वेरी नाइस। जय हिंद, जय भारत। जल्दी से हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। जल्दी से जल्दी दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए। वाह, वेरी नाइस। नेक्स्ट टॉय प्लीज। वाह, सुपर हीरो। देखिए दोस्तों हमारे पास है सुपर हीरो। इसमें है स्पाइडरमैन, सुपरमैन, वाह, ब्लैकमैन, बैटमैन। वाह, पीछे हल्क की भी फोटो है। सो नाइस। कितने सुंदर टॉय है दोस्तों हमारे। प्लीज दोस्तों लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को प्लीज दोस्तों, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। वाह, प्लीज नेक्स्ट टॉय। हमारा नेक्स्ट टॉय क्या है? ओहो, हमारा नेक्स्ट टॉय तो हेलीकॉप्टर है। वाह, कितना सुंदर हेलीकॉप्टर है ये। वाह, हेलीकॉप्टर वाला वीडियो है हमारा तो। ये इसमें बैठ के हम घूमेंगे। वाह, ओह ये क्या है? ये तो घोड़ा है, लकड़ी की काठी वाला घोड़ा, लकड़ी की काठी वाला घोड़ा। वाह, सुंदर घोड़ा। प्लीज नेक्स्ट। ओहो, ये तो लायन है, शेर। वाह, वाह, बहुत ही खतरनाक।